हरे कृष्णा योग मंदिर में आप सभी का स्वागत है। मुद्रा की इस श्रृंखला में आज हम एक नई मुद्रा सीखने जा रहे हैं जिसका नाम है आदित्य मुद्रा। सबसे पहले सीखेंगे इसको करने की विधि तरीका। योगासन की चटाई पर बैठी या आराम की स्थिति में कुर्सी पर या पलंग पर या सोफ़ा पर भी आप बैठकर इसे कर सकते हैं। पद्मासन, सुखासन, सिद्धासन या वज्रासन में भी बैठकर इस मुद्रा का अभ्यास किया जा सकता है। अगर आप इन आसनों में नहीं बैठ सकते हैं तो आप अपनी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठकर भी इस मुद्रा का अभ्यास कर सकते हैं। दोनों हाथों को अपने घुटनों के ऊपर रखेंगे, लेफ्ट हैंड राइट हैंड। अब अंगूठे के टिप को यानी अंगूठे के अग्रभाग को अनामिका यानी रिंग फिंगर की जड़ में यानी बेस में लगाएंगे। बाकी की सारी उंगलियों को सीधा और मिलाकर रखें। दोनों हथेलियां पास पास रखकर यह मुद्रा लगाएं, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। इस मुद्रा को करते समय अपना पूरा ध्यान श्वास की गति के ऊपर केंद्रित करें। इसको करने का टाइम पीरियड है 45 मिनट्स यानी 45 मिनट। यदि आप एक साथ इसे नहीं कर सकते हैं तो 15, 15, 15 की 3 स्लॉट्स में यानी विभाजन करके भी कर सकते हैं। इस मुद्रा का अभ्यास कभी भी कहीं भी किया जा सकता है। अब जानेंगे इस मुद्रा को करने से होने वाले फ़ायदों के बारे में। यदि आप बार बार छींकने और उबासी आने से परेशान हैं तो इस मुद्रा को नियमित करके इस परेशानी से आप छुटकारा पा लेंगे। कई लोगों को सुबह उठते ही छींकें आना शुरू हो जाती है, तो उन लोगों की यह प्रॉब्लम भी इस मुद्रा के अभ्यास से ठीक हो जाएगी। यह समस्या शरीर में पृथ्वी तत्व की कमी के कारण पैदा होती है। इसका कारण एलर्जी, इन्फेक्शन, सीजनल चेंजेस यानी मौसम परिवर्तन या फिर पॉल्यूशन यानी प्रदूषण भी हो सकता है। कई लोगों को ध्यान में बैठने के टाइम उबासी आना शुरू हो जाती है और अनईजीनेस जैसा फील होता है, तो यह मुद्रा का अभ्यास करने के टाइम उनको ध्यान लगाने में बड़ी आसानी होगी। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे हाथ की पांचों उंगलियां 5 तत्व को रिप्रेजेंट करती है। रिंग फिंगर पृथ्वी तत्व को यानी अर्थ एलिमेंट को रिप्रेजेंट करती है और थंब यानी अंगूठा अग्नि तत्व यानी फायर को रिप्रेजेंट करता है। जब अंगूठे के टिप को अनामिका यानी रिंग फिंगर के बेस के साथ टच कराया जाता है तो पृथ्वी तत्व और अग्नि तत्व दोनों बढ़ जाते हैं। इसलिए थोड़ी थोड़ी देर बाद दोनों हथेलियों को परस्पर रगड़ते रहना चाहिए। कुछ ही देर में छींक और उबासी आना जब बंद हो जाए तो इसके तुरंत बाद इस मुद्रा को खोल देना चाहिए, क्यों नहीं तो पृथ्वी तत्व बढ़ने से मोटापे की समस्या हो सकती है। जिन लोगों को अपना वेट बढ़ाना है यानी वेट गेन करना है तो उन लोगों के लिए यह मुद्रा खास है। उन्हें इस मुद्रा का अभ्यास 50 मिनट डेली करना चाहिए और आधे से 1 घंटे के गैप में या कभी भी पूरे दिन में प्राण मुद्रा का अभ्यास जरूर करना चाहिए। इससे उनका रिमार्केबल वेट गेन होगा, यानी सबकी नज़र में आ जाएगा कि उनको बहुत लाभ हुआ है। मुद्रा का अभ्यास करते रहें और स्वस्थ जीवन जिएं। इसी शुभकामना के साथ मैं विदा लेती हूँ। हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, प्रेम से रहें। अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। पसंद आता है तो पसंद भी करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना